खांसी के लिए घरेलू उपाय। खांसी सबसे आम स्वास्थ्य समस्याओं में से एक है। जब एक रुकावट या तकलीफ देने वाली अड़चन आपके गले या ऊपरी वायुमार्ग में होती है तो आपका मस्तिष्क आपके शरीर को संकेत देता है खांसने का इस अड़चन को निकालने के लिए। खांसी एक वायरल संक्रमण, जुकाम, फ्लू, धूम्रपान और स्वास्थ्य समस्या जैसे अस्थमा, टीबी और फेफड़ों के कैंसर के कारण भी हो सकती है। खांसी के लक्षण में से कुछ हैं: गले में खराश, सीने में दर्द और रक्त संकुलता। इसके लिए ओवर द काउंटर कफ सिरप का उपयोग करने की बजाय आप कुछ प्राकृतिक उपचार अपने रसोई घर में आसानी से उपलब्ध सामग्री का उपयोग करके कर सकते हैं। यहाँ खांसी के लिए घरेलू उपचार बताए जा रहे हैं। खांसी का घरेलू उपाय है हल्दी। एक जड़ी बूटी है। हल्दी का खांसी, विशेष रूप से एक सूखी खांसी पर एक उपचारात्मक प्रभाव पड़ता है। आधा कप पानी गर्म करें एक उबलते हुए बर्तन में। उसमें 1 चम्मच हल्दी पाउडर और 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर मिलाएं। आप दालचीनी भी मिला सकते हैं। इसको 2 से 3 मिनट के लिए उबाल लें। शहद का 1 बड़ा चम्मच इसमें मिलाएं। इसे दैनिक रूप से पिएं जब तक हालत में सुधार ना हो जाए। एक और तरीका है हल्दी को उपयोग करने का। हल्दी जड़ को भूनें और एक मुलायम पाउडर के रूप में पीस लें। पानी और शहद के साथ इस मिश्रण को दिन में 2 बार पिएं। खांसी का घरेलू नुस्खा है अदरक। खांसी के लिए सबसे लोकप्रिय प्राकृतिक इलाजों में से एक है। ताज़ा अदरक को छोटे स्लाइस में काटें और उन्हें थोड़ा पीसें। उन्हें 1 कप पानी में डालकर उबाल लें। इस हर्बल समाधान को दिन में 3 से 4 बार गले में खराश और लगातार खांसी से राहत के लिए पिएं। आप इसमें कुछ नींबू का रस और शहद भी मिला सकते हैं। अपनी खांसी को कम करने के लिए दिन भर में कच्चे ताज़ा अदरक को आप चबा भी सकते हैं। खांसी रोकने का उपाय है नींबू। नींबू भी खांसी के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। नींबू के गुण सूजन कम कर देते हैं और संक्रमण से लड़ने वाले विटामिन प्रदान करते हैं। खांसी की दवाई 2 बड़े चम्मच नींबू का रस और 1 बड़ा चम्मच शहद के संयोजन के द्वारा बनाई जा सकती है। यह सिर्फ दिन में कई बार लें। एक और तरीका है नींबू के उपयोग करने का। थोड़ा सा शहद, लाल मिर्च की 1 चुटकी और नींबू का रस मिलाएं और पी लें। अगली वीडियो देखने के लिए अभी सब्सक्राइब करें नेचुरल होम रेमेडी घरेलू नुस्खे और हाँ बेल आइकॉन जरूर दबाएं ताकि आप नेचुरल होम रेमेडी घरेलू नुस्खे चैनल की कोई भी वीडियो मिस न कर पाएं।